खांसी, जुकाम और गले खराब की वजह से अगर आपकी सर्दियों का मजा खराब हो रहा है तो अपनी रूटीन में शामिल करें सुपर शेफ का ये 100% नेचुरल कावा, जो कि बहुत से लोगों के घर में बनता होगा और वो जानते होंगे ये कितना इफेक्टिव है इन सब बीमारियों से बचने के लिए। इसको बनाने के लिए 4 से 5 कप पानी लेंगे। इसमें डालेंगे लेमन ग्रास 1/4 कप, सौंफ 1 टेबल स्पून, लौंग 2 से 3, दालचीनी 1, सब्ज इलायची 3 से 4, अदरक के स्लाइसेस डालेंगे 3 से 4 और पुदीना डाल देंगे 1/4 कप और इसको 7 से 8 मिनट के लिए हम कुक कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे 2 से 3 चम्मच हनी और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर से इसको कुक कर लेंगे हम 2 से 3 मिनट के लिए। इसके बाद चूल्हे को बंद कर देंगे और इसको ढक्कन से कवर कर देंगे 5 से 10 मिनट के लिए।